दोस्तों 9 ऐसे गुनाह हैं जिनको हम कुछ नहीं समझते, लेकिन उन गुनाहों से अल्लाह ताला सख्त नाराज होते हैं। पहला गुनाह, औलाद और ख़ास करके बेटी को गाली देना। नंबर 2, दिल में बुग़्ज़ रखना, नफ़रत रखना, हसद रखना। नंबर 3, मेहमान को देखकर आपका मुंह बन जाना। नंबर 4, आज़ान के वक्त अपने आप को अपने काम में मसरूफ़ रखे रखना। नंबर 5, अपने माँ बाप की अक्ल को कोसते रहना और ये कहते रहना कि आपने हमारे लिए कुछ नहीं किया। नमाज के बाद दुआ ना मांगना और आपके सामने खाना पड़ा हो, आप दस्तरख्वां पर बैठे हैं और आप गप्पों में मशगूल रहें। उसके बाद